जो है तो कर गया है ना। अब थोड़ी देर चलेगी, थोड़ी देर बाद आराम आ जाएगा। अभी घर से गया था ना, गाड़ी में आवाज़ जैसे लगी, उल्टी उल्टी हुई बाहर आती है, पानी पानी निकला है। दे ना हाथ तेरे। बुखार में उतर ही नहीं रहा। अभी पिछले थोड़े दिन पहले बुखार आया था, बुखार नहीं आया पहले, उसमें जुकाम ही थी। जुकाम और अस्थमा और खांसी भी उसी में से थी। अभी ये सही हो गई थी बीच में तेरे को ना, मैंने ना गिना था जब मैंने नापी थी। पूरा नहीं हुआ था, नहीं मेरे को तो सही लग रहा था, देखा था जब। ये हल्का हल्का था उस टाइम में। अब हो रही है वापस नहीं। अस्थमेटिक इतनी नहीं है, एक तो खांसी नहीं रुक रही। कल सुबह खाया था मैंने, कुछ भी जो भी खाया था हल्का सा दलिया, उसके बाद अभी तक कुछ नहीं खाया मैंने। फीवर विद रात को 2:30 बजे से नींद खुली हुई थी, 6 बजे जाके थोड़ा बहुत सोया था, वापस पता नहीं कैसे नींद आ गई। और बुखार था तो कल से ही है। बुखार कल से ही ना, कल 11-12 बजे से ही है। तो एक बार भी बुखार कम नहीं हुआ क्या? नहीं। हेलो। हाँ हाँ, पता नहीं। comes on fever comes on का familiarization with fever। ये क्या हो रहा है? ये तो अपने आप ही हो रहा है। नहीं हो रहा है क्या बार बार ये? अभी हो रहा है अभी हो ना? रहा है। बैठा नहीं जा रहा। ऐसे नहीं बैठे जरा, मैं जैसे बेड पे तो बैठने में कोई दिक्कत नहीं आ रही, आलगड़े पालगड़े मार के बैठ रहा हूँ तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही। उसमें पर पैर जलन मारते हैं। पैर में जलन क्यों हो रही है तेरे? कल से चल इतने ठीक बैंक के है, पैर दर्द हो कफ रहे थे। मोशन एग्रावेशन, हिलूंगा तो दर्द हो जाएगा। स्टिल चुपचाप बैठा रहेगा तो शांत है सब। हाँ, ज़्यादा यूँ करा तो भी आ सकती है। अब से अपने आप सिर दर्द होने लगा, कई बार खांसी साथ चलते हैं। रात को इतना भयंकर हुआ, ऐसा लग रहा है दिमाग की नस फट जाएगी, इतना भयंकर हुआ रात को। तो खांसी के साथ साथ खांसी के साथ से खांसी बहुत तेज़ थी। तो सर दर्द खांसी से ही है। हाँ, खांसी से था। और फिर सुबह सो के उठा तब जाके आराम, उससे ठीक था। फिर अभी भी शाम को भी वापस थोड़ी सी खांसी तेज़ हुई, उस टाइम पे सिर दर्द में हल्का सा लगा था, पर अपने आप ठीक हो गया वो। तो दिन में वो दवाई दी ना, उसके बाद से खांसी में हल्का सा इतना आराम है कि बैठने से आराम मिल रहा है ज़्यादा। सुबह भी पानी पिया था हल्का सा, उसकी उल्टियाँ हो गई। उसके बाद पानी अभी पी के आया हूँ थोड़ा सा, वापस उल्टी हो गई। अभी वापस हल्का सा इस जगह कमर में दर्द स्टार्ट हो गया। लेटने से भी खांसी बढ़ जाती है ना? हाँ, कैसे भी लेटो। खांसी, हाँ खांसी बढ़ती, मैं बैठ जाता हूँ तो वापस हल्की सी ठीक हो, मतलब ठीक हो जाती है वापस। उठते ही नहीं, पर थोड़ी देर में वापस ठीक हो जाती है। दर्द हुआ तो तेरी सही है पहले दिन से। हाँ लटक जाता है। यहीं से दी थी ना तेरे को दवाई कल पर पहली बार में भी, या वहाँ से ली थी? फर्स्ट टाइम जी हाँ, वहाँ से ली थी मुझे ब्राइन, नहीं हाँ ब्राइन ने 200 दी थी आपने। फिर ब्राइन ने 200 दे के रेस्टोर दिए 30। कल बुखार आया जबकि बात है। तो बोलने से भी खांसी ज़्यादा हो रही है क्या?
बोला तो है, था ही नहीं मैं थोड़ी देर, इससे बात नहीं की पूरी देर, अकेला बैठा हूँ पंखा बंद करके। तो बोलने से भी खांसी बढ़ेगी? पता अभी तो नहीं हो रहा, नहीं बोला क्यों नहीं? कोई था ही नहीं, अकेले बेड पे मैं अकेला ही था पूरी दिन। क्यों बीजड़ी कहाँ गई थी? गाँव है ना, तो राशि करने गई थी ना। नए मरीज की फाइल देना, थोड़ी एंट्री कर लो। चल कुछ भी अभी भी खाने का मन नहीं हो रहा है, 2 दिन से कुछ नहीं खाया जब कहने दे। जी सर। दो घंटे में देखा एक मरीज। मैंने फ़ोन किया 6:30 बजे, थैंक यू, बोला 2 तो नए मरीज है, 2 पुराने पेशेंट है। नेगेटिव आया। हाँ तो दिमाग में कोई बात थोड़ी चल रही, शांत है ना दिमाग तो। हाँ, दिमाग में कुछ नहीं चल रहा। और ये वहाँ पे कोई बात हुई थी क्या जब हुआ जब तक? वर्कलोड ही ज़्यादा हो है, बता बाकी तो कुछ नहीं था। स्टाफ था नहीं ना, और राखी से आए नहीं थे लड़के, तो वर्कलोड ही ज़्यादा था, बस और कुछ नहीं है। बुखार तो इतना है नहीं। 101 102 डेली आ रहा है मुझे चेक करने में। वर्कलोड है। ठंडक भी लग रही है? ठंड लग रही है। अब धीरे धीरे कमर पर दर्द होने लगे ज़्यादा, और पूरा शरीर अंदर से भाप छोड़ने लग गया। क्या बोला कि धीरे धीरे क्या हुआ? शरीर भाप छोड़ रहा है, आगे पहुंचा, गरम गरम सा लग रहा है, और मतलब ये कमर दर्द होने लग रही है यहाँ से। कमर ये खाना खाने में तो गैप रखना होगा ना, खाने पीने में। कौन सी दवाई में? लेने से सारी, मतलब खाने पीने के 10-15 मिनट बाद लेनी होगी। हाँ वो वैसे ही है जैसे पहले था। ये तो इसके बाद शुरू करनी है, पहले खत्म हो जाए जब ये शुरू हो। 4 दिन बाद ही लेनी है। हाँ जब भी खत्म हो 4-5 दिन बाद ले लेना। हाँ, इतना हाँ। ठीक है, और 5 दिन से ले सकती है जो ऐसे ही ले लेना, क्यों टाइम वेस्ट कर रही है? सब ऐसे ही किसी खा लो, मस्त मज़ेदार है सारा सीन। खाया नहीं क्या कभी? अरे जो चूसने वाली वो तो ऐसे खाई है, सब ऐसे खा लिया करो, और एक साथ ही ले लिया करो। वो जो एक गोली है ना, रेगुलर दवा की बात कर रहा हूँ, मेरे पास आओ, इधर आओ ना, समझो सीधा सा तरीका है। ये गोली है ना, ये वाली हाँ 4 गोली, हाँ और ये वाली गोली इस तरह की, यानी इस तरह की 2 गोली। हाँ, एक दो। इनको कभी भी एक साथ नहीं लेना। अच्छा, ये 5 गोलियाँ
ये एक गोली, इनमें से कोई सी एक साथ ले लो, 5 मिनट बाद दूसरी ले लो। ये दोनों में गैप करना है, कोई में भी गैप नहीं करना। तो अच्छा। 2 ही सेट बनते हैं दवाई हमेशा ठीक है। किसी मरीज से, अगर ये 2 हैं तो, वरना एक सेट है। ठीक है। कितना या 10-15 5 मुँह साफ हो जाए अगली बार। ऐसे सर पकड़ने से आराम हो रही है? ये तो अभी पकड़ रहा हूँ वहाँ नहीं, जैसे ऐसे ये वाली पोजीशन में बैठा है। घर पे ऐसे नहीं था, घर पे तो मैं जैसे बेड पे बैठा था जैसे। पहले पहले मैं लेटता तो ऐसा तकिया ऐसे लगा के लेटता था। इसमें आराम आ रहा है या आधा लेट है? उसमें हल्की कभी खांसी चलती थी, फिर मैं ऐसे करके ऐसे बैठता था उसमें। आगे की तरफ झुक के। हाँ, उसमें आराम आता था मेरा। उसमें ना ये यहाँ से पेट फटते थे बेंक कर, दर्द होता था। आज तो मुझे आराम है, पैर वगैरह में कल से आराम है। कल तो ज़्यादा हो रही थी रात को। तो ये अंकित की मालिश करवाई थी पूरी इसमें मालिश से आराम आया? मालिश से भी दवाई से भी